एक 3 कोर का केबल है, एल्युमिनियम का है, सिंगल डंडी निकलेगी इसके अंदर। D13 मॉडल पर निकाल कर दिखाऊंगा आपको। चाहे तो कितना बड़ा इस पे हम चला सकते हैं। कटिंग हल्का सा कम हुआ है और हल्का सा कटिंग करते हैं तो आसानी से निकल जाता है। हल्का सा कटिंग और ज्यादा कर लेते हैं इस पे। अब माल आसानी से निकल जाएगा। ये देखते हैं, आसानी से एकदम निकल चुका है।